कॉमेडी वीडियो दोस्तों, बहुत ही मज़ेदार वीडियो है। देखना लास्ट तक देखना, बहुत मज़ा आने वाला है। और हंस हंस के इसमें लोट पोट हो जाओगे भाई। सर जी हमको खांसी और का प्लीज़ आप बीमारी लोग हो गया कमेंट सर में ज़रूर जी। बताइए किस टाइप का खांसी है भाई को। तो बच्चों बिल्कुल आज उछल 26 कूद जनवरी के वाला उपलक्ष्य खांसी है में यार। ये है देशराज, ये हमें एक गीत देखो सुनाएंगे। कितना बढ़िया गाना सुनाया जा रहा है। गिरीश का सुनने का गाना गिरीश का गिरीश का गाना सुनाएंगे, कोई अच्छा सा गीत सुनाओ। चलो भाई नन्हा मुन्ना राही हूँ, देशभक्ति वाला देश गाना का सुनाया। सिपाही हूँ, बोलो मेरे साथ जय हिंद। ये लो फिर खांसी शुरू। सर प्लीज़ जी आप लोग कमेंट में लड्डू ज़रूर कब तक बताइए। बटेगा? हमको भैंस चराने जाना है। इनको भैंस चराने की जल्दबाजी है। अरे बेटा मिलेगा लड्डू, पहले गीत तो सुना दो। जीता था जिसके वीडियो अच्छा लगे तो लिए, लाइक एंड सब्सक्राइब। जिसके